कैसे बीती रातें मेरी। एक सेकंड, ज्यादा रोमांटिक होने की जरूरत नहीं है। तुम्हें क्या लग रहा है ये निब्बा अपनी निब्बी को देख के उसकी यादों में खो गया? ना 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 ना। अबे ये निब्बा अपनी निब्बी को देख के शॉक हो गया कि ये पापा की परी डीपी में तो इतनी सुंदर लग रही थी, रियल लाइफ में स्कैम कैसे हो गया?